भाई तेरे पास 100 गाइस खुले पहले हैं ये क्या? वीडियो अरे भाई देखिए, मेरे पास 100 रुपए खुले नहीं अगर है। अच्छा लगे तो हमारी मेरे पास मेहनत 100 के लिए रुपए एक खुले हैं। लाइक हाँ और है, चैनल दो को सब्सक्राइब जरूर ये ले भाई, कीजिएगा। ये ले 100 के नोट। 20, 40, 60, 80 है। ये तो 80 रुपया है। 80 है? हाँ। ये ले भाई 20 रुपए। हाँ। 100 रुपए पूरे हो गए? हाँ भाई पूरे हो गए। भाई तेरे पास 200 का नोट है क्या? हाँ है ना। अच्छा। ये ले भाई 100 रुपए और ये 100 रुपए। 200 रुपए हो गए? हाँ। अब दो 200 का नोट। ठीक है। ये लो। हेलो। चलता हूँ भाई। हाँ भाई। खत्म।